भाई और बहनों प्यारे सज्जनों, आज का वीडियो धांसू धमाका होने वाला है। इस वीडियो को एंड तक देखते रहना। आज घूमने वाला है इस लॉकडाउन में कैसा है यह गांव के गली गली में जाता है जाकर यह हायाबुसा है। यह हायाबुसा को लेकर जाने वाला है। यह हायाबुसा का 2 करोड़ रुपया बहुत मुश्किल से मिला है, चोरी करके ले आया है। अब जाने वाला है, चलिए चलते हैं। ये बाइक ये हायाबुसा में जाता है और बहुत पिकअप देता है, तो एक टीका से धुआं वाला निकाल जाता है। तो बहुत डर लगता है। हायाबुसा ना 2 करोड़ रुपया है इसकी गाड़ी। तो भैया बहनों, हम लोग जा रहा है बाइक को खाना खिलाने के लिए, मतलब चलाने के लिए। इस वीडियो को देखते रहना। वीडियो जा रहा है पेट को भरने के लिए। मस्त जोक मारा रे, ये हंस रे हलकट हंस। भाइयों बहनों में अब आ गया है तेल मतलब तेल डिपो में ये भैया तेल। ओ भैया गली में बहुत अच्छा नजारा देखने को। ये बकरिया घर में आ गया है तो पी जाएगा। बहुत ही सुंदर भाई और बहनों प्यारे सज्जनों, आप में आ चुका है एक बढ़िया लोकेशन में। यह हमारा हायाबुसा है। हायाबुसा लेके थोड़ा बैठ कर यहाँ पर आया है, तो थोड़ा बैठेंगे, थोड़ा सोएंगे, थोड़ा नाचेंगे। आप लोग देखते रहना। यहाँ पर बढ़िया एक लोकेशन है। और यहाँ पर देखो गाइस, यहाँ पर बड़ा है, जंगल में है। जंगल जाएगा तो हमको टाइगर खा जाएगा, डर लगता है, इसलिए हम जा नहीं सकता है। हम तो पागल है रे भाई, पागल है हम भैया। ए भैया फोटोशूट कर रहा है मोबाइल से। ये तालाब है, मन कर रहा है यहाँ पर कूद दो। हमारा तो कपड़ा खराब हो जाएगा तो कैसे जाएगा। ये गाय भैंस हमको देख रहा है, ये पागल क्या कर रहा है। गाय लोग देख रहा है हमको। अरे कहना क्या चाहते हो? बहुत देर रुक रहा है क्योंकि यहाँ पर रहने पर बहुत मजा लग रहा है। पूरा नेचर के बीच पे ग्रीनरी क्या ही बोलो भाई, ग्रीनरी पूरा ग्रीनरी है। आप लोग आ सकते हैं, बड़ा मजा जगह है। मैंने था ये बहुत मजा लोकेशन है। यहाँ पर देखो पूरा ग्रीनरी है, पूरा पेड़ पौधे भरा है। ये से ही सही है, हमको बहुत प्यार है हमको पेड़ पौधों से। मेरे को बहुत से सुसु लग रहा है, सुसु कोटा है। कौन है? कहाँ से आते हैं?
इतना सुसु कर धो रहा है ना, हमको अब सुकून मिल गया है। अब हमको यहाँ पर एक घर, यहाँ पर देखो गाइस, घर में ये देखा है, एक घर में एक पेड़ में घर बना कर रखा है। हम जाने की कोशिश करेंगे, बिना पूछे जाएगा तो धूमधाम लगा के। यहाँ पर बहुत डर लगता है और सीन का जगह है ना। भाई और बहनों, प्यारा सा सुनो, मैं अब जाने वाला है ऊपर में उठने वाला है। बहुत ये ऊपर में बहुत ऊंचाई है, जाने वाला है। ये मेरा घर टूट गया है। अरे बाबा, भाई तेरे अरे भाई ये सफल मटल लगा के रखा है। जैसे ही मैं से ही उठकर आया है हम। अरे ऊपर में नीचे नहीं गिर जाएगा तो भाई बहनों, प्यारा सजना, मैं अब आ गया है ऊपर में बहुत मजेदार घर है। ये हाउस मजेदार है। ऐसे ही लोकेशन में आकर बहुत मज़ा मिलता है, क्योंकि ऐसे ही लोकेशन बहुत कम जगह में मिलता है, इसलिए मज़ा लगता है। अब नीचे जाता है, नहीं तो गिर जाकर हाथली पसली एक हो जाएगा। लोकेशन से जा रहा है, ये गाय पाली है। चलो पका पका क्या ही बताओ घर में। अब हम घर जाने वाले हैं। अब ये हम घूमने आया ना, इसलिए हम पार्टी करने के लिए ये चीज लाया है। पानी लग जाएगा, एक गिर जाएगा। ये है ठंडा, ये है खाना, ये है बहुत यह बहुत चीज़ लाया है हम खाने के लिए। ये निकालो रे भाई, ये पार्टी करने वाला है। ये तो गरो खा दिया है, ये बहुत गरो है, ये खोखो है, ये खा दिया है, ये हम खाने दोस्तों और प्यारे से सुनो, आज का वीडियो इतना ही। अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए, बड़ा बुरा लगा तो डिसलाइक करके जा सकता है। इस चैनल में नहीं सब्सक्राइब करके बेल आइकन बजा सकते हैं। आज का वीडियो इतना ही। टाटा बाय बाय, गुड नाइट।